किसी घने जंगल में एक विशाल पेड़ था जिसकी ऊंची टहनियों पर एक चिड़िया का परिवार घोंसला बनाकर रहता था। उस चिड़िया का परिवार मजे से जीवन गुजार रहे थे। फिर कुछ दिनों के बाद वर्षा ऋतु आ गई। चिड़िया अपने बच्चों के साथ घोंसले में छिप गई। इतने में उस पेड़ पर बहुत सारे बंदर भी बारिश से बचने के लिए आ गए। बंदरों की ऐसी स्थिति देखकर चिड़िया को दया आ गई और बंदरों से बोली, आप लोग बारिश से बचने के लिए अपना घर क्यों नहीं बनाते। चिड़िया की यह बात सुनकर भीगे बंदरों को बड़ा गुस्सा आया और उन्होंने चिड़िया का घोंसला गिरा दिया, जिससे चिड़िया के अंडे और बच्चे जमीन पर गिरकर मर गए। कहानी से शिक्षा। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलता है कि दुष्ट प्रवृत्ति के लोगों को सलाह देना अपने ऊपर विपत्ति मोल लेना है। इससे अच्छा है कि दुष्ट लोगों से जितना दूर रहा जाए उतना ही अच्छा है।